हे दोस्तों, बर्ड्स एव्स क्लास के वो मेंबर होते हैं जिन्हें पंख होते हैं, चोंच होती है और दांत नहीं होते। वैसे तो बहुत से बर्ड्स हैं, लेकिन हम सब बर्ड्स के नाम नहीं जानते। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आप सभी बर्ड्स के नाम हिंदी और इंग्लिश दोनों में जान जाएंगे। सो लेट्स बिगिन। बर्ड्स को हिंदी में पक्षी या पंछी कहते हैं और जो सबसे पहला बर्ड है वो है ये। इसे हिंदी में मुर्गा कहते हैं और इंग्लिश में कॉक कहते हैं। इसे हिंदी में पेरू कहते हैं और इंग्लिश में टर्की कहते हैं। इसे हिंदी में कौवा कहते हैं और इंग्लिश में क्रो कहते हैं। इसे हिंदी में बतख कहते हैं और इंग्लिश में डक कहते हैं। इसे हिंदी में गरुड़ कहते हैं और इंग्लिश में ईगल कहते हैं।